आज का पहला सवाल आता है फाइलम आर्थ्रोपोडा से। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द मेंबर ऑफ द लार्जेस्ट फाइलम? हुकवर्म, पिनवर्म, अर्थवर्म या फिर सिल्कवर्म। दूसरा सवाल है फाइलम मॉलस्क से। इन विच ऑफ द फॉलोइंग रेड्यूला इज एब्सेंट? सीपिया, ऑक्टोपस, पाइला या फिर इकाइनस। और तीसरा सवाल है फाइलम इकाइनोडर्मेटा से। वाटर वैस्कुलर सिस्टम इज टिपिकली फाउंड इन हाइड्रा, स्पॉन्ज, अर्थवर्म या फिर स्टारफिश। जल्दी से अपने आंसर्स नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिए। इन सभी फाइलम्स को और डिटेल में जानने के लिए नीचे दिए गए मेरे चैनल को अभी विजिट कीजिए।